अस्सलाम वालेकुम वीवर, क्या हाल है? ठीक हो? से अच्छा ठीक है। फ्लोर केज लेयर LS लाइट आज तुम विजिट करना चकवाल तू माशाल्लाह जी। लेयर केज अंडा कितने ग्राम का फितरे नहीं ये मोल्ड है, कितनी एज है? नहीं एज ये सर्दियां वाली ब्रीड है। सर्दियां ब्रूडिंग की ने केज की ने या फ्लोर करके केज पाई ने यंग ब्रीड माशाल्लाह। देख लो जी अंडा पे केज फ्लोर ओपन सेमी भी नहीं जी। विजिट कराने फीड दी नाली पहले एग है माशाल्लाह जी। स्टार्ट है प्रोडक्शन तकरीबन 45-50 ग्राम का अंडा है। ए तले बैठे जी विजिट करा रहे हैं जी लेयर का चकवाल तो जो लोग लेयर का फार्म बनाना चाहते हैं, केज बनाना चाहते हैं फ्लोर केज माशाल्लाह जी। एक पिन 2 3 4 5 पिन माशाल्लाह जी। तले का वेस्ट नज़र आ रहा है। वेस्ट हर महीने एक दफ़ा पा लेंगे ना। वेखो जी मुर्गी के यंग मुर्गी माशाल्लाह स्टार्ट है। नेक्स्ट वाटर लाइन हो जी मुर्गी हो केज फ्लोर कराची केज में किया जाता है। इस केज में मुख्तलिफ वैरायटियां ने। केज बैटरी केज हुई, कराची केज हुई, होर पाकिस्तानी केज, बहुत सारी केजा के नाम है। मैंने इलम नहीं है लेकिन मेरा पोल्ट्री ना तलक है ब्रॉयलर का तो माशाल्लाह जी। फ्लोर फीड होगी जी। नेक्स्ट वाटर टैंक वाटर लेवल मोल्ड है। हाँ ये 2 साल ही वड्डी वेट ज्यादा ने ये 2-5 महीने उस पास। अच्छा बता जो वो मोल्ड है जले ये मोल्ड एंड उस विच नवी पिछ प्रोटेक्शन पैसे हाँ मोल्ड कलगी दस रही है जी। ये मोल्ड हुण स्टार्ट हुई है भी किन्ने % दे रही जी मोल्ड है? 4.5 पेटियां यानी कि वो 70 65-70 ते वधी होई 65-70 ते गर्मी है ना ते जेडी वो मुर्गी अपनी वो जेडी है थोड़ी को परली यंग वो 90 ते 90-95 ते व्यू जी मुर्गी वेस्ट कराची केज एक नेस्ट हुई विजिट करा रहे मजीद नेस्ट हुई जोड़ा एग तुम कहते हो साढ़े को पहुँचता है एग किस तरह पहुँचता है एग दिन माशाल्लाह जी। बहुत प्यारी मुर्गी एग ये एग जड़ा 2-3 टाइम उठाया मैं सुबह 10 बजे 12 बजे 2 बजे और शामी 5 बजे। बाकी जड़ा बैटरी केज होता तो मेरे में ਇਹਦਾ ਇਹ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ बैटरी केज हो एक दफ़ा बेल्ट ही चलता है इंशाल्लाह उधर भी थोड़ा विजिट करता है। वीवर साड़ी वीडियो को अच्छी लगे लाइक करो शेयर करो। इस वास्ते बड़े दूर जाने हैं विजिट करते हैं सफ़र करते हैं थोड़े वास्ते तो सपोर्ट हम थोड़ी जी कर दी करो मेहरबानी। साड़ी वीडियो अच्छी लगे लाइक करना है शेयर करना है कमेंट करना और चैनल सब्सक्राइब लाजमी करना है। थोड़ी छोटी जी सपोर्ट साढ़ा हौसला अफजाई है। सानू कोई शय नहीं पैसे नाल कोई शय नहीं सिर्फ हौसला अफजाई होनी चाहिए। तकरीबन 1 2 3 4 5 पिन हो गया जी। ना तड़के कैसर बात सुपरवाइजर हैं भाई जी इत्थे माशाल्लाह बहुत प्यारी मुर्गी
साड़ी वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर कमेंट सब्सक्राइब। मजीद मिलते हैं अगली किसी और वीडियो ना।